सबसे पहले मैं 15 अगस्त की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं और आर्टिकल दर्पण उसकी सफलता और उज्जवल भविष्य की भी मंगल कामना करता हूं। आशा करता हूं कि ये आर्टिकल दर्पण जिसकी मूल अवधारणा संविधान से प्रेरित है और बहुजन आंदोलन जो वास्तव में अपने आंदोलन का प्रतिबिंब भारत के संविधान को मानता है, इस आंदोलन को आगे बढ़ाने में ये आपका आर्टिकल दर्पण चैनल कामयाबी की ऊंचाइयां हासिल करे, ऐसी मैं मंगल कामना करता हूं। और जो भी इससे जुड़े हुए प्रबंधन से जुड़े हुए साथी हैं, उनसे मेरी गुजारिश है कि आप एक बहुत महान अभियान की शुरुआत करने जा रहे हैं। ये तय करेगा कि इस देश में समतामूलक समाज आंदोलन को गति देने में आपकी क्या भूमिका है और भविष्य के लिए होगी। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलब्धि होगी यदि आप सही मायने में हम इस आंदोलन को गतिमान बनाना चाहते हैं। भारत के संविधान की जो परम पूज्य बाबा साहब की परिकल्पना थी कि इस देश को समतामूलक समाज के रूप में हमें स्थापित करना है और वो हमारे संविधान से होकर के गुजरता है, उसका रास्ता वहाँ जो मंजिल है उस तक पहुँचने का रास्ता भारत के संविधान से होकर के गुजरता है। तो उम्मीद करते हैं कि एक अच्छी पहल होगी। और जैसा कि आम तौर पर हम देखते हैं कि मीडिया की जो भूमिका है इस देश में, देश के जनमानस को गलत दिशा में डाइवर्ट करने का, अपने निहित स्वार्थों के चलते जो मीडिया की भूमिका है वो लोकतंत्र के चौथे स्तंभ की ना हो करके वो पूंजीपति और सत्ताधारी दल के दलाल के रूप में उभर कर सामने आ चुका है। तो मुख्य धारा का मीडिया जिसको हम कभी कहते थे वो वास्तव में अब पूंजीपतियों की और सत्ताधारी दल की दलाली में लगा हुआ है। ऐसे में आज जो सोशल मीडिया है, ख़ास करके यूट्यूब का जो ज़माना है, वो अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये आपका जो चैनल है आर्टिकल दर्पण वास्तविक जो दुनिया है उसमें ये कामयाबी के नए कीर्तिमान स्थापित करेगी, ऐसा मैं मानता हूँ। बहुत बहुत शुभकामनाएं, मंगल कामनाएं। एक बार फिर से भारतीय स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं और आपके चैनल के लिए भी मेरी शुभकामनाएं। जय भीम, जय भारत।